गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स, वेलकम टू द व्लॉग। ओ माय गॉड, हमें देख के बहुत आश्चर्य हो रहा है कि हमारी बहन काम कर रही है। अच्छा, और क्या, तू करता होगा रोज काम। और क्या, अपनी चद्दर भी इतनी मोड़ी वो करता मोड़ी है। जाती चद्दर भी नहीं मोड़ी। एक चद्दर यार भी तय तुम्हारा नहीं करी क्या जाती। होगा बताओ। कह रही है चद्दर मोड़ांगे जैसे कह रही तेरे से अपनी चद्दर भी नहीं मोड़ी जाती, इनने देखो तय मोड़ नहीं दी। करी जाती। भाई क्या मस्त मोड़ी है तूने तो मेरी चद्दर भाई, वाह मजा आ गया भाई तेरी चद्दर मोड़ने में। तो आज सुबह जिम गई थी क्या करने, लोगों का शरीर खराब करने। कितने बजे क्लास थी तेरी? 6 बजे। 6 बजे। शक्ल तो देख ले अपनी, इतना झूठ तो मत बोले। अरे हाँ, अरे हाँ बड़ा पागल है। भैया, एसी की कंप्लेंट हमने कल कर दी थी और अभी तक वो सर्विस करने नहीं आया है बाबूजी। देखते हैं किस टाइम तक आएगा। अब हमारा जो ये वाला एसी है ना, ये वाला जो अंदर लगा हुआ है, दिस इज LG इन्वर्टर एसी। तो मैंने इसकी 5 साल की EMC ले रखी है। अब आएगा मस्त फ्री में सर्विस करके जाएगा। मम्मी आप क्या कुछ बना रही हो क्या? आलू और आलू कौन सी, दाल कौन सी? तो टोस्ट खिलाओगी आज? ओह माय गॉड, तो आलू टोस्ट वाली तो बना रही हो, किसी और पर्पस से बना रही हो? चलो ठीक है भैया, टोस्ट खाएंगे, अपना ब्रेकफास्ट करके करेंगे जिम जाऊंगा मैं तो बाची। चल भाई, आज हमारे घर में बना है नॉर्थ इंडियन बना है। आज हमारे घर में बना है साउथ इंडियन। केरला बना हमारे घर में, तमिलनाडु, केरला, कर्नाटका। ये देखो, ये भैया इडली डोसा है, ये देखो। अरे इन्हें क्या पता, ब्रेड मक्खन खाने वाले लोग, वो भी ब्रेड मक्खन नहीं, पापे खाने वाले लोग। हमारी मम्मी इज मेकिंग डोसा। और क्या बना रही मम्मी? इडली नहीं, इडली। हाँ मम्मी क्या बना रही हो? इडली इडली चलेगी पाचे तू भाई? पाचे तू चलेगी इडली? क्या ले जाऊं? डोसा बना तो लो पहले। अच्छा पाची, मैंने कहा मम्मी क्या बना रही हो? कह रही इडली। तू चलेगी इडली? हाँ, इडली चलेगी। मैं तो क्योंकि इडली खाऊंगा शाम पर। अरे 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 अरे, जैसे पहली बार मिल रहा हूँ। चलो भैया खाना खा के हम चलेंगे जिम्मा। वो लेके आई है तरबूज, और मैं इसको रिक्वेस्ट कर रहा हूँ प्लीज। अबे चल प्लीज, लमा आंटी को पानी मैं पिलाऊंगा। मैं तो गाइस आपका ये ब्लॉगर जो है ना, इतना कामचोर है। पानी ग्लास में ट्रे में लेके जाते हैं हम पेशेंट। कुछ नहीं सीखा, 27 साल का बुढ़ा हो रहा है। इतनी बड़ी ट्रे में एक गिलास? हाँ, ऐसे ही होता है। 1 मिनट। 20 रुपए किलो लाइए ना। हाँ ये लो आंटी जी, वीडियो को डाल रहा है। आंटी को नहीं डाला। आंटी को डालो, पानी को डाल के नहीं खाया। जल्दी से पाची बढ़िया तरीके से काट दे, इसमें मैं जिम से आके खाऊंगा आज। पूरा काट दूं? अरे है कितना, ये किचन जितना बड़ा है क्या? ये किचन जितना बड़ा है ये। जल्दी काट। चलो भैया हम जिम की तैयारी करते हैं अपनी। भाई साहब मस्त तगड़ा वर्कआउट करा आज भाई हमने, हमारी बैक। बस चल गया अपना स्टीम लेने, उसके बाद चलेंगे घर। टुडे इज फ्राइडे, हैप्पी फ्राइडे, वीकेंड इज हियर, लेट्स सी क्या करते हैं। ओह माय गॉड, हेलो मम्मी, हाउ आर यू? आप तो आती सुन रही हो। सो गए थे क्या आप? ओह माय गॉड, बहुत ज़्यादा गर्मी हो रही है भैया, क्या किया जाए भैया, कुछ तो किया जाए भैया। आहा हाँ भैया, मस्त लगी है, भूख कुछ मिल गया खाने को तो मज़ा आ गया है। बाकी हमारे शायद एसी की सर्विस हो चुकी है। हाँ मम्मी, हो गई ना एसी की सर्विस? हमारे एसी की? अच्छा आपका लग है।
यस मेरा अलग है। यस अच्छा बेटे, तो आज तो हम एसी में सोएंगे, आज तो एसी में सोएंगे। छोटा बच्चा है। छोटा बच्चा हूँ मैं। क्या बना रही हो आप? बता दे भाई। हैं? बता दे। क्यों, कुछ बनाया नहीं? मतलब वो तो हमने साउथ इंडियन में खा ही लिया था। मैं तो जा रहा हूँ अशोक चाचा जी के घर। क्यों? ऐसी कुछ मेरे को काम है। मेरी से बता। क्या क्या बताऊँ? हमें बता। अरे नहीं बता रहा, नो ही बता रहा। क्यों? पिला दूँ? चाय क्यों? बहुत सेवन मेरे। चाय पी के ठीक हो जाएगा? ये पता नहीं कौन सी साइकोलॉजी है भैया, चाय पी के ना सिर का दर्द ठीक हो जाएगा। मम्मी चाय नहीं पीते ज़्यादा। चलो भैया इनके लिए चाय बना देते हैं हम फटाफट से। चाय बहुत बेहतरीन बनाता हूँ बेटा मैं। मानो चाय मत मानो, अभी मम्मी की भी देंगे। चलो। हाँ जी भैया, मम्मी की चाय इज रेडी। इसको पहले छान देंगे। बाल तो बहुत देर से लगा रहे हैं हम, तो मम्मी बताएंगे कैसे टेस्ट है। मम्मी बस एक ही दिक्कत हो गई, थोड़ी सी ज़्यादा बन गई कप भर के। आपकी बेटी जितनी बनाती है। मैंने वो प्रोटीन पी लिया, अब नहीं पी सकता मैं। आई एम नॉट एबल टू हैव इट। मम्मी चाय सच में? ये कौन सी टी शर्ट है तेरी? ये भी आ गई घर। ला स्कूटी की चाबी दे, स्कूटी की चाबी दिलाता है। कट रीटेक। भाई हमने मंगाई है पाव भाजी। भाई बोलना, फिर से बोलना, कैसे बोल रहे थे? ये भाई अगर तुमने मुझसे शादी करोगी मूवी देखी तो उसमें ईगल गैंग आए आए। ईगल गैंग क्या खोल लो भाई? आईपीएल चल रहा है, बहुत पैसे कमा लिए हमने। ओके मन भाई, बाय टाटा। चलो ठाकुर साहब, तो हमने चुरा के लेके आए हैं थोड़ी सी चॉकलेट मिंट वाली। दुबई से लाया था, पता नहीं कहाँ से लाया था। तो now we are heading towards our home. भाई साहब मेरे को जाना था कहीं, तो मैं गाड़ी बाहर खड़ी रखी मेरी। एकदम नितिन का फोन आया, भाई गाड़ी बाहर खड़ी है। उनका ओके, ये तो अभी लेके आनी पड़ेगी अंदर। गाड़ी अंदर लगाते हैं भाई पहले। हाँ जी भैया, गाड़ी अपनी लगा दी हमने अंदर। चलो भैया लेट्स गो होम। वाओ फाइनली हमारा चल गया एसी, क्योंकि गर्मी बहुत ज़्यादा, आ जाओ अंदर, बहुत ज़्यादा हो रही है, बहुत ज़्यादा हो रही है। 5000 मेरा गद्दा ले आएगी तू? अबे चल ठीक, ठीक है भाई। हाँ मैं यहीं चैप होए करूँगा। गाइस समर्स आर बैक एंड अब मैं इन दोनों के साथ सोया करूँगा, क्योंकि एक कमरे में, दो कमरे में दो एसी नहीं चल सकते हैं। हाँ जी, तो भैया इस व्लॉग को करते हैं यहीं पर ही समाप्त। आपसे भी मिलेंगे हम कल। सो गाइस बाय बाय, टेक केयर एंड लास्टली डोंट फॉरगेट टू मेक योर पेरेंट्स प्राउड। हाँ मम्मी, हेलो बेटा। आयो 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 आयो। क्या हो गया?